अब देखें इसके साउंड को चेक करें, ठीक है, और अब इसके साउंड को चेक करें, दोनों में ठीक है। ये रबड़ जो है इसकी जब घिस जाती है, ख़त्म हो जाती है, यानी डोर खुलता है बंद होता है, खुलता है बंद होता है, आवाज़ आई है, ये देखें ये वाला साउंड जो है आपका क्रिएट होगा। अब ये देखें इस तरफ ये रबड़, ये देखें ब्लैक जी, इसलिए गैप आया हुआ है कि ये रबड़ है, इसके ऊपर ये ब्लैक रबड़ लगी हुई है, ठीक है। तो ये डोर बीच में फंस जाता था, तो डोर की वजह से ये मेरी गाड़ी का थोड़ा सा रंग भी ख़राब हुआ है। हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जॉय विद जुनैद के साथ आप लोगों को बहुत खुशामदीद कहता हूं। तो कमेंट एक भाई ने किया था और कमेंट आपके सामने आ चुका है। उस भाई ने कहा था कि जो बैक का डोर है, ठीक है जी, उसमें गैप आ गया है, सही से बंद नहीं होता, क्या वजूहात है, मैं सारी इस वीडियो में आपको डिटेल से बताता हूँ, तो फिर जुड़े रहें मेरे साथ जी। तो देखें जी, गैप का क्या मसला होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है जी। साउंड भी आपको सुनाता हूँ और किस तरीके से ठीक होता है वो भी आपको बताता हूँ, ठीक है जी। देखिए जी, ये फ्रंट का गेट है, यानी फ्रंट का डोर है, और ये बैक का डोर है, ठीक है। अब इसमें क्या फ़र्क है, अब देखें इसके साउंड को चेक करें, ठीक है, और अब इसके साउंड को चेक करें, दोनों में कितना फ़र्क है, ठीक है। मैं आपको क्लोज़ करके दिखाता हूँ, ये देखें और ये देखें, ठीक है। इसकी पहली वजूहात ये होती है कि ये आपका जो लॉक लगा हुआ है, ठीक है, इस लॉक के अंदर यहाँ पे जो डोर के अंदर लॉक लगा रहता है, ठीक है, ये इसमें ये जो डोर की जो लॉक है उसके ऊपर एक रबड़ लगती है, ठीक है। ये रबड़ जो है इसकी जब घिस जाती है, ख़त्म हो जाती है, यानी डोर खुलता है बंद होता है, खुलता है बंद होता है, इससे ये रबड़ घिस जाती है, ठीक है। तो ये पूरा लॉक आपको चेंज करना पड़ता है, ठीक है। ये लगा रहेगा, ठीक है, और ये पूरा लॉक जो है आपका चेंज होता है, ठीक है, तब जाके ये साउंड जो है आपका बराबर हो जाता है, ठीक है। ये देखिए जी, ये आपको वाइट वाइट सा नज़र आ रहा होगा, इसके ऊपर जो है एक रबड़ लगती है, जो रबड़ जो है डोर के लॉक के ऊपर होती है, ठीक है। ये लॉक जो है जब आप चेंज करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ये इसके ऊपर रबड़ लगी होगी, ठीक है। तो जब लॉक लगेगा तो आपका साउंड ये वाला क्रिएट करेगा, आवाज़ आई है, ये देखें ये वाला साउंड जो है आपका क्रिएट होगा। अब ये देखें इस तरफ ये रबड़, ये देखें ब्लैक नज़र आ रही है, ठीक है। ये जो प्लास्टिक की जो रबड़ लगी हुई है ये फ़िलहाल इस डोर की ठीक है, और आगे वाली की जो है वो थोड़ा सा घिस चुकी है। तो ये पूरा डोर जो है इसका लॉक चेंज करना पड़ता है, ठीक है। सिंगल लॉक भी मिलता है, चारों दरवाज़ों के लॉक भी मिलते हैं। सिंगल लॉक की कीमत मुझे इतनी ख़ास पता नहीं है, मगर अच्छी क्वालिटी वाला कम से कम 1200-1300 रुपये का है। अगर उससे अच्छी क्वालिटी का भी है तो कम से कम 1800-2000 रुपये का तो एक लॉक है। ये काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ता है मेरे भाइयों। अगर आपने चेंज भी करना है तो आप 1000-1200 रुपये का जो भी आपको रेंज में मिलता है आप वो अपने लिए लगाओ, ठीक है जी। एक जुगाड़ मैंने पहले भी वीडियो में बताई थी कि वो जुगाड़ जो है वो उस डोर के साथ मैंने किया हुआ है और उसमें वो साउंड जो है उसका सही हो गया। इसके ऊपर आपने थोड़ी सी टेप लगानी है, ठीक है। इस पर टेप लगा लें थोड़ी सी, फिर ये आपका साउंड बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब रही बात गैप की, तो गैप कैसे ठीक करना है। गैप का जी इसलिए गैप आया हुआ है कि ये रबड़ है, इसके ऊपर ये ब्लैक रबड़ लगी हुई है, ठीक है। ये जो ब्लैक रबड़ जो है आपकी इन केस यहाँ से निकलना शुरू होती है, घिस जाती है, तो ये आपके इसमें गैप आ जाता है। यानी मैं आपको एक तरफ से दिखाता हूँ, ये देखें जी, ये रबड़ मैंने निकाली है ना, ये सारी रबड़ बाज़ार से इजीली मिल जाती है। आप किसी भी सुजुकी मेरान के पार्ट्स की दुकान पे जाओ और उसे बोलो कि मुझे डोर की रबड़ चाहिए जो ऊपर की तरफ लगती है, ठीक है। ये रबड़ डोर वाली, ये रबड़ जो है इसमें गैप ख़त्म करती है। ये देखें जी, ये रबड़ अभी यहाँ लगी हुई है, ठीक है। ये रबड़ देखें गैप ख़त्म करती है, ठीक है। ये चारों तरफ रबड़ लगी हुई है, इससे ये एक तो आवाज़ भी सही रहती है, लॉक से भी ठीक होती है, और इससे थोड़ा सा और जो है वो साउंड आपका इम्प्रूव हो जाता है, ठीक है। अब मैं जैसे इसका दिखाता हूँ आपको, ये देखें जी, इसकी भी रबड़ लगी हुई है मगर थोड़ी सी ख़राब हुई हुई है, ठीक है। यहाँ से देखें काफ़ी ज़्यादा यहाँ से घिस चुकी है, ठीक है जी। तो ज़्यादातर जो है गैप का मसला जो है, एक तो वो लॉक सिस्टम की वजह से साउंड का मसला आता है, और जो गैप है वो आपने इसको लॉक को ठीक करवाना है, ठीक है। जैसे पिछले दिनों में मेरी गाड़ी में यहाँ पे एक गैप सा आया हुआ था, तो इसको इसके साथ ये बॉडी लग रही थी,
तो फिर मैंने इस दरवाज़े को फ़िट करवाया है। और ये जो फेंडर लगा हुआ है इसको साइड फेंडर कहते हैं। ये साइड फेंडर को फिर मैंने अलग से टाइट करवाया, जिससे ये गैप भी सही हो गया और दरवाज़ा खुलने में भी कोई मसला नहीं हुआ। देखें, वरना इस चीज़ ने ये रंग भी ख़राब किया है। ठीक है, ये आप देख रहे हैं, जब ये फेंडर थोड़ा सा लूज़ हो गया था तो ये डोर बीच में फंस जाता था, तो डोर की वजह से ये मेरी गाड़ी का थोड़ा सा रंग भी ख़राब हुआ है। ठीक है, आपने ये चीज़ को भी देखना है। ठीक है, और ये गैप जो है, ये गैप आप ये देख रहे हो, जो बीच वाला गैप है, यानी ये 2 डोर हैं, यानी फर्स्ट सेकंड और ये बीच में जो गैप है। ठीक है, इस गैप को आपने यहाँ से टाइट करवाना है। यानी ये आपके जो कुंडे हैं ना, इनको आपने खोल के टाइट करवाना है। सही है, ये गैप को सही कर देते हैं और बाकी दरवाज़ा खुलता है, बंद होता है, उसकी वजह से भी दरवाज़े में थोड़ी सी चाल आ जाती है, कोई ऐसी चीज़ होती है तो आप करवा सकते हैं। ये रबड़ें आपको बाज़ार से मिल जाती हैं, ये भी साउंड को ख़त्म करती हैं। ठीक है, ये रबड़ मैंने इसके ऊपर लगाई हुई है। ठीक है, ये 10 रुपये की रबड़ मिल जाती है, आप इस नट्स पे लगा सकते हैं। ठीक है, इससे भी आपका साउंड में काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। ठीक है, ये देखें। अच्छा, ये रबड़, ये आप रबड़ देख रहे हो, ये देखें जी, ये रबड़ जो है जब आपकी लग जाती है तो इससे भी साउंड का फ़र्क पड़ जाता है। और जो गैप है वो आपका मैंने बताया है कि आपने इस डोर को खुलवाना है और उसको सही से टाइट करवा के इसको सही ठीक करवाना है, तो तब आपका ये गैप भी सही हो जाएगा और आपका सारा क्या कहते हैं साउंड का मसला भी हल हो जाएगा, हर चीज़ आपकी इसमें ठीक हो जाएगी। अच्छा जी, तो ये आपने गैप देख लिया है। ठीक है, गैप का मसला मैंने हल करवा दिया आपका। आपको ये खोल के, ठीक है, यहाँ से ये कुंडे देखें, ये इसके कुंडे, ये देखें, ये लूज़ हो जाते हैं। ठीक है जी, इसको भी आपने ठीक करवाना है पूरे दरवाजे के। आप भाई मेरे यहाँ से अगर टाइट नहीं होगा ना, ये टाइट होगा तो ये लूज़ होगा। ठीक है, इसका ज़्यादा इशू होता है, इसका इतना नहीं होता। ठीक है, क्योंकि इसका ये होता है कि ये एक लॉक सिस्टम है जो कि आपको जब दरवाज़ा बंद करता है तो ये अंदर चला जाता है। ठीक है, तो इस चीज़ से आप अपने पूरे डोर को खुलवाएं और इसको लॉक सिस्टम को ठीक करवाएं। ये कि देखें जी, ये पूरा एक लॉक सिस्टम है, बाहर निकल आता है, इस कुंडे को आप ठीक करवाएं, आपका ये मसला हल हो जाएगा। ठीक है, मगर ये आप ख़ुद नहीं कर सकते हो, ये आपको डोर वाले के पास लेके जाना होगा। अच्छा जी, तो ये काम जो है आपका जो है ना, ये डेंटर पेंटर वाला जो होता है ये वही करते हैं। यानी मैकेनिक एक अलग बंदा होता है जो गाड़ी की मैकेनिक के सिस्टम को देखें। वायरिंग वाला अलग होता है, डेंटर अलग होता है, पेंटर अलग होता है। तो ये डेंटर का काम है, डेंट वगैरह का जो है ना, वो दरवाज़े का जो काम है ये डेंटर ही करेगा। ठीक है, तो ये चीज़ें होती हैं आपकी इसी डोर में। आपको उसको सेट बिठाने को, दरवाज़े को उतारेंगे, इस कुंडे का अगर ये कुंडा घिस चुका है तो इस कुंडे को नया लगाना पड़ेगा आपको। ठीक है, या फिर इसी को वेल्ड करके उसको दोबारा से सेट करना पड़ेगा। ठीक है मेरे भाइयों, तो ये फिर आपका ये गैप का मसला ख़त्म हो जाएगा, यानी आवाज़ भी ठीक हो जाएगी, बाकी रबड़ वगैरह का सिस्टम भी ठीक हो जाएगा, लॉक का भी इशू मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, और इस तरह आपका दरवाज़े का मसला हल हो जाएगा। आपसे वो पैसे तो ज़्यादा मांगेगा, तकरीबन 1000-2000 रुपये का काम बोलेगा, मगर आप अपना पैसे वगैरह गुजारा करके 2-3 बंदों से पूछ के आप बता सकते हो। अच्छा जी, तो मेरे भाइयों, मैंने अच्छे तरीके से आप लोगों को इस वीडियो में गाइड कर दिया है। मैंने आपको पैसों का मुझे इतना ख़ास इल्म नहीं होता, मगर ये है कि मैं आपको एक अंदाज़तन बता देता हूँ। मैकेनिक हजरात को आप बता सकते हो, जिससे भी आपने काम करवाना हो, 1-2 बंदों से पूछो और अच्छा काम करवाओ। पूछ लिया करो एक दूसरे से कि यार कौन सा अच्छा मैकेनिक है या कौन सा अच्छा डेंटर पेंटर है, आप पूछ लिया करो, तो आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाता है। पैसों की भी बात आती है तो फिर पैसों का भी मसला हल कर लिया करें आपस में। ठीक है, पैसों का अंदाज़ा मुझे नहीं है, कोई 2000 ले, कोई 1000 ले, कोई 500 में ले, कोई भले फ्री कर दे, मगर जाहिर सी बात है आपको पता होना चाहिए। तो होपफुली ये आपको वीडियो पसंद होगी और मैंने अच्छे से आपको गाइड कर दिया इस वीडियो में। तो थैंक यू सो मच, अपना बहुत ख्याल रखें। जॉय विद जुनैद को सब्सक्राइब करें, मेरे हर आने वाली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद।